गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आपका मेरे चैनल हमारी अपनी कक्षा में स्वागत है। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे फोनिक साउंड ऑफ लेटर डी। कौन सी लेटर की साउंड करेंगे? डी की। ओके, इससे पहले हमने अपनी पहले वाली वीडियो में लेटर ए, लेटर बी एंड लेटर सी की फोनिक साउंड कर ली है। अगर आप लोगों ने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरी वो तीनों वीडियो देख सकते हैं। उन तीनों वीडियोस का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो चलो अब हम शुरू करते हैं फोनिक साउंड्स ऑफ लेटर डी। ये हमारा कैपिटल डी है। D for dog, D for door, D for desk, D for duck। ये हमारा कैपिटल लेटर D है। बड़ी ABCD वाला D है। This is small d, small d, small d, small d, D for dog, D for dog, D for dice, D for drum। और D की फोनिक साउंड क्या होगी? ड। डै नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे ड। ओके, ड। ड से ड्रम, ड से डाइस, ड से डोर। डी ड, डी ड, डी ड, डी ड, डी ड। अब हम करते हैं बिग पिक्चर। डी डाइस, ड, डी ड, डी ड डाइस, डी ड dice, D door, D d, D d door, D d door, D d drum, D d drum, D d drum, D d donut। ये खाने वाला डोनट है हमारा। D d donut, D d donut, D desk, D d desk, D d desk, D d desk, D duck, D d duck, D d duck, D d duck। नेक्स्ट है हमारा, अब हमें क्या करना है? सर्कल एंड आइडेंटिफाई ऑल द डीज। जहां पर स्मॉल डी दिखेगा हम वहां पर क्या करेंगे? उसको आइडेंटिफाई करेंगे, पहचान करेंगे और उस पर सर्कल लगा देंगे। ओके, ये क्या है? हमारा स्मॉल एम के डी, ड, ड, पी, यू R, R, D, D, S, A। ये क्या है? क्या ये D है? नो, ये तो है B, ब, D, D। तो हम D को क्या करेंगे? सर्कल कर देंगे। G, L, D, D, S, D, D, N, C, B, B, ब, ब, D, ड। तो हम सर्कल कर देंगे D को। H, D, ड। ओके, नेक्स्ट है हमारा मैच द पिक्चर विद करेक्ट लेटर। हमें क्या करना है? यहाँ पर हमारे पास कुछ पिक्चर्स हैं। ओके, उनको जो फोनिक साउंड स्टार्ट होती है, जिस लेटर से हमारी पिक्चर स्टार्ट होती है उसके साथ हमें मैच करना है। ये क्या है? कप, क, सी, क। अब सी इनमें से कौन सा है बच्चों? वेरी गुड, कप।
क. This one D. Door. D. D. Door. D. तो हम मैच किसके साथ कर देंगे? डॉर के साथ कर देंगे. D. Dice. D. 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 Drum. D. D. Drum. अब D हमारा कौन सा है? C. Can. क. C. क. Can. तो हम किसके साथ मैच करेंगे? C के साथ मैच कर देंगे. ये क्या है? क्लाउड. वेरी गुड. C. क. C. क. क्लाउड. मैच करेंगे हम C के साथ. ये क्या है? C. वेरी गुड. केक. क. C. क. तो अब हम कर देंगे मैच C के साथ. यहाँ पर हमारी वर्कशीट होती है खत्म. आई होप आप लोगों को ये वर्कशीट और डी की साउंड समझ में आई होगी. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें. मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में. तब तक के लिए बाय बाय.